All right, good morning, everyone. Yeah, hi, Sayam. Hi, Sarvesh. Good morning, Precious. Good morning, Harsh. Good morning, Gautam. All right, great. So, yeah, hi. Good morning, Ashray. Good morning, Dia. आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं हम लोग बेस्ड ऑन द सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स ओनली. एंड लास्ट क्लास में हम लोगों ने सेकेंड लॉ को अप्लाई करा था ऑन सॉलिड्स एंड लिक्विड्स ऑन फेज ट्रांसफॉर्मेशंस. एंड इन द एंड मैंने आपके लिए केमिकल रिएक्शंस अंडर कॉन्स्टेंट टेम्परेचर प्रेशर कंडीशंस पे भी सेकेंड लॉ अप्लाई करा था. However, उसमें भी सिंप्लीफाइड आर अंडरस्टैंडिंग ऑफ सेकेंड लॉ फ्रॉम नोटिसिंग डेल्टा एस यूनिवर्स टू हम लोग डेल्टा जी सिस्टम या डेल्टा जी रिएक्शन पर चले गए थे. ठीक है, सो एज अ क्विक रिकैप ऑफ दैट यहाँ पे नोटिस करना दैट फॉर जनरल प्रोसेस, कोई भी प्रोसेस हो, कोई सा भी सिस्टम हो, कोई सी भी कंडीशन हो, वॉट इज द second law of thermodynamics telling us about spontaneity? It is telling us that if delta S universe is greater than zero, then the process will be spontaneous. That is, the process will occur by itself. And similarly, if delta S universe, that is delta S system plus delta S surrounding, is less than zero, then the process will be non-spontaneous. Non-spontaneous in the forward direction. It will be spontaneous in the backward direction. And delta S universe equal to zero is the condition of equilibrium, right? Jaisa maine bataya aapko that this is something which holds true for all processes under any conditions, any system. Solid ho gaya, liquid ho gaya, gas ho gaya, reaction ho gaya, phase transformation ho gaya, kuch bhi, sab ke liye. Now, as an important takeaway, all real processes, ठीक है ध्यान से notice करना, all real processes which occur around us, they follow the second law of thermodynamics, that is delta S universe उनके लिए greater than zero रहेगा. ठीक है, जो ये delta S universe equal to zero है, right? It, that is the condition of equilibrium, ये एक reversible process का description रहता है. And this is an idealization. Like we know that reversible processes are hypothetical in nature. Like no real process in the world is reversible. But it is an important concept. So aisa nahi hai ki hum isko skip kar dete. We keep this in mind. That delta S universe equal to zero, that is the condition of equilibrium. Ab, jaisa maine aapko bataya tha, that last class mein we were studying chemical reactions. We were studying chemical reactions and that too specifically under constant T, P conditions. In this case, hum log वैसे तो ये ऊपर वाली condition ही use कर सकते हैं spontaneity की, delta S universe greater than zero. But इसमें फिर system की, surrounding की, दोनों की calculation करनी पड़ती है और फिर report करना पड़ता है. So in order to simplify things, हम लोगों ने ये thermodynamic property define करी थी called as Gibbs free energy, G is equal to H minus TS. And फिर मैंने आपको थोड़े steps के साथ बताया था that कैसे हम लोग delta G system को delta H minus T delta S system लिख सकते हैं, which is equal to minus T delta S universe. Right? This is something which is true under constant temperature pressure conditions. Right? And इससे फिर मैं delta G का value निकाल सकता हूँ. Right? तो delta G का value निकालने के बाद में like I can relate it to delta S universe and I can rewrite my condition of spontaneity, right, as follows, that spontaneous process ke liye, spontaneous reaction ke liye delta G should be less than zero. If delta G is greater than zero, then the reaction is non-spontaneous in forward direction, but spontaneous in backward direction, right? And ye maine aapko ice ka वाटर का इक्विलिब्रियम एक्सप्लेन करते हुए भी बताया था दैट आइस वाटर में मेल्ट होगा या फिर वाटर आइस में फ्रीज होगा डिपेंडिंग अपॉन व्हाट वी गेट एज द आंसर फॉर डेल्टा एस यूनिवर्स व्हिच कैन बी आल्सो थॉट इन टर्म्स ऑफ डेल्टा जी सिस्टम डेल्टा जी रिएक्शन. राइट, इतना पार्ट याद है सबको.
Was everyone comfortable with this? इसमें किसी को कुछ concept पूछना है, doubt पूछना है? तो अब मैं इसके numericals आप लोगों के साथ में discuss करना चाहूँगा, questions इसके साथ में we will practice. And the thing is that while we are going to solve the questions, I would want you to pay very, very careful attention on the aspect of delta G versus delta G naught. Now, before I actually get into the details of delta G naught, right, आप लोगों को याद होगा कि ये जो नॉट का साइन है, ठीक है, ये जो नॉट यहाँ पे सुपरस्क्रिप्ट में हम लोग लगाते हैं, दैट सिग्निफाइज स्टैंडर्ड स्टेट, स्टैंडर्ड कंडीशंस. नाउ डज एनीवन रिमेंबर व्हाट स्टैंडर्ड मेंट इन थर्मोडायनेमिक्स? किसी को याद आ रहा है व्हाट वाज स्टैंडर्ड? या तीन चार लेक्चर हो गए थर्मोकेमिस्ट्री करे हुए तो स्टैंडर्ड भूल गए? देखो भूल गए, संयम, ईशान, विवेक, अमान सब भूल गए. नहीं सर्वेश, स्टैंडर्ड स्टेट का क्या मतलब होता था इन थर्मोडायनेमिक्स? याद करो, आज से एक दो लेक्चर पहले की बात होगी. कहाँ गए? कब कर रहे थे हम लोग? लेट मी टेक यू टू थर्मोकेमिस्ट्री अगेन. यहाँ पर नहीं, इस वाले में नहीं. इसके भी पहले ये वाला रिएक्शन, ये वाला लेक्चर था. ये भूल गए, स्टैंडर्ड स्टेट का मतलब क्या था, याद आया? हम लोग जब किसी सब्सटेंस का स्टैंडर्ड स्टेट के बारे में बात करते हैं तो वो डिस्कशन कैसा था? अगर सब्सटेंस गैशियस है, राइट, तो द स्टैंडर्ड स्टेट ऑफ द सब्सटेंस इज दैट दैट सब्सटेंस इज हैविंग अ पार्शियल प्रेशर ऑफ 1 bar अंडर एनी टेम्परेचर कंडीशंस. लिक्विड है या सॉलिड है तो उसके लिए हम लोग क्या बोलते थे कि प्योर सब्सटेंस होगा एट 1 bar प्रेशर एट एनी गिवन टेम्परेचर. दैट इज व्हाट वाज स्टैंडर्ड स्टेट. कोई डिसॉल्व्ड स्पीशीज है तो उसके लिए स्टैंडर्ड स्टेट वाज 1 molar कॉन्सेंट्रेशन एट 1 bar प्रेशर अंडर एनी गिवन टेम्परेचर कंडीशंस. याद आया? तो ये स्टैंडर्ड स्टेट का मतलब होता था, ठीक है. नाउ अब नोटिस करना, इन टुडेज लेक्चर व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट अ रिएक्शन अंडर स्टैंडर्ड स्टेट और अ रिएक्शन नॉट अंडर स्टैंडर्ड स्टेट, तो उसको मैं कैसे इंटरप्रेट करूंगा? यहाँ पे थोड़ा नीचे मैं लेके आ जाता हूँ. यहाँ पे नोटिस करना, ये हेबर्स प्रोसेस वाला रिएक्शन, राइट, N2+3H2 गिविंग 2NH3. अब इसमें ये जो मेरी रिएक्शन स्पीशीज है, ठीक है, N2 है, H2 है, NH3 है, ये अगर जनरल कंडीशन में प्रेजेंट है, मतलब कुछ भी पार्शियल प्रेशर है इनका, P1, P2, P3, तो इसको हम बोलेंगे दैट दिस इज नॉन स्टैंडर्ड स्टेट, दिस इज जनरल कंडीशन, ठीक है. एंड यही रिएक्शन की स्पीशीज अगर 1 bar पार्शियल प्रेशर पे है, लाइक N2 का पार्शियल प्रेशर 1 bar है, H2 का पार्शियल प्रेशर 1 bar है, NH3 का पार्शियल प्रेशर 1 bar है, राइट, क्योंकि ये सब गैशियस हैं तो इन सबका स्टैंडर्ड स्टेट इज 1 bar. तो इस सिचुएशन में मैं क्या बोलूंगा, इस सिचुएशन में द रिएक्शन इज अंडर स्टैंडर्ड स्टेट, ठीक है. तो यहां पर जो फ्री एनर्जी का चेंज रहेगा, ठीक है, राइट हैंड साइड में, उसको मैं बोलूंगा डेल्टा जी नॉट. गिब्स फ्री एनर्जी का चेंज इन दिस रिएक्शन अंडर 1 bar प्रेशर
दैट इज गोइंग टू बी कॉल्ड एज डेल्टा जी नॉट, ठीक है. और कोई भी जनरल कंडीशन होगी लाइक P1, P2, P3 बार, आई डोंट केयर, उसमें इट विल बी जनरल कंडीशन एंड उसमें जो डेल्टा जी का चेंज रहेगा, एक डेल्टा जी का वैल्यू रहेगा, उसको हम लोग बोलेंगे सिंपल गिब्स फ्री एनर्जी, चेंज ऑफ गिब्स फ्री एनर्जी, ठीक है. नाउ द रीजन व्हाई आई एम टेलिंग यू इज बिकॉज इट इज इंपॉर्टेंट टू हाँ हाँ तो वो सब देखो ना, रिएक्शन स्पीशीज अगर मान लो इसी की जगह इंस्टेड ऑफ हेबर्स प्रोसेस का ये जो रिएक्शंस है, इसकी जगह अगर मैंने कोई और रिएक्शन लिया होता, लेट्स से समथिंग लाइक दिस, जिंक सॉलिड प्लस HCl aqueous इज गिविंग ZnCl2 aqueous एंड क्या निकलता है, H2 गैस निकल जाएगा, ठीक है. ठीक है, लेट्स से दिस वाज द रिएक्शन. इनफैक्ट इसको बैलेंस करने की जरूरत नहीं है ऐसा, ठीक है. तो अब ये अगर प्योर है, सॉलिड है, प्योर है, इसका कॉन्सेंट्रेशन 1 मोलर है क्योंकि ये डिजॉल्व स्पीशीज है, ये भी डिजॉल्व स्पीशीज है, इसका कॉन्सेंट्रेशन भी 1 मोलर है, और ये गैशियस स्पीशीज है, इसका पार्शियल प्रेशर बट पा रहा है. तो दिस इज व्हाट आई एम गोइंग टू कॉल एज द रिएक्शन बीइंग अंडर स्टैंडर्ड स्टेट. इनमें से कोई एक भी कुछ भी अलग है तो फिर हम उसको बोल देंगे दैट देन द रिएक्शन इज अंडर नॉन स्टैंडर्ड कंडीशंस, जनरल कंडीशंस हो गई उसकी. समझ में आया? स्टैंडर्ड का मतलब क्या हुआ, ठीक है. टेम्परेचर का रोल नहीं होता इसमें. अगर कुछ कहा नहीं जाता है तो यस, हम लोग टेम्परेचर 298 केल्विन लेके रखते हैं, बट इट इज नॉट समथिंग विच इज बाय डेफिनेशन मैंडेटरी थिंग. टेम्परेचर कैन बी समथिंग नॉन 298 वैल्यू ऑल्सो, ठीक है. बट हाँ, अगर कुछ बोला नहीं जा रहा है, कुछ स्पेसिफाई नहीं करा जा रहा है, तो फिर इस सब को हम लोग 298 केल्विन अज्यूम कर लेते हैं, ठीक है. Now, having said this, as I was saying, that we were understanding this concept of delta G naught. So, reaction under any condition ho gaya, right? So, delta G reaction will be Gibbs free energy of products minus Gibbs free energy of reactants. Okay, ye mera reaction hai, reactant goes to product. Change is final minus initial. और अगर यही रिएक्शन स्टैंडर्ड कंडीशंस में होता, ठीक है, हैड द रिएक्शन बीन अंडर स्टैंडर्ड कंडीशन, देन माय गिब्स फ्री एनर्जी का चेंज, उसको मैं डेल्टा जी नॉट से रिप्रेजेंट करता, एंड इट वुड हैव बीन गिब्स फ्री एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट्स माइनस गिब्स फ्री एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट्स अंडर स्टैंडर्ड कंडीशंस. मैं ऐसे नॉट नॉट का सिंबल ऊपर लगा देता, ठीक है. नाउ I hope you remember the fact that absolute value of Gibbs free energy तो हम लोग define नहीं कर सकते, ठीक है. तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक reference define करते हैं, ठीक है. Exactly जैसे हम लोगों ने enthalpy के साथ में करा था, right? जैसे if you remember delta H reaction भी अगर मुझे लिखना होता तो मैं कैसे लिखता, it will be enthalpy of products minus enthalpy of reactants, या फिर standard state में लिखना होता तो स्टैंडर्ड स्टेट में मैं लिखता हूं डेल्टा एच नॉट रिएक्शन विल बी द स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ प्रोडक्ट्स माइनस स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ रिएक्टेंट्स, राइट. बट ये एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ एंथैल्पी तो मुझे आती ही नहीं है, ये राइट हैंड साइड. तो हम लोगों ने क्या करा था, हम लोगों ने इफ यू रिमेंबर डेल्टा एच नॉट फॉर्मेशन डिफाइन किया था, ठीक है. डेल्टा एच नॉट फॉर्मेशन, ठीक है, ये मैंने आपको एलिमेंट्स के लिए डिफाइन करके दिया था, कंपाउंड्स के लिए डिफाइन करके दिया था, ठीक है, बाद में आयंस के लिए भी डिफाइन करके दिया था, राइट. एंड इसके टर्म्स में बोला था कि हम लोग कोई भी रिएक्शन का अब जब डेल्टा एच नॉट निकालेंगे तो हम लोग डेल्टा एच नॉट फॉर्मेशन के टर्म्स में निकाल सकते हैं, ठीक है. तो वैसे ही ऑन दोज लाइंस, ठीक है, ऑन दोज लाइंस आई एम नॉट गोइंग टू रिपीट एवरीथिंग अगेन, बट ऑन दोज लाइंस अब आप यहाँ पे अंडरस्टैंड कर सकते हो कि अगर मुझे किसी रिएक्शन का डेल्टा जी निकालना है तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, जो ये सब्सटेंसेज होते हैं, एलिमेंट्स और कंपाउंड्स जो होते हैं, ठीक है, इनके लिए हम लोग
ये डेल्टा जी नॉट एफ, ठीक है, स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी ऑफ फॉर्मेशन, ठीक है, इसको हम लोग किस सिंबल से, डेल्टा जी नॉट एफ इससे रिप्रेजेंट करते हैं, ये डिफाइन करते हैं, ठीक है। इसका डेफिनेशन कैसा रहेगा, एकदम वैसे ही जैसे हम लोगों ने एंथैल्पी का डिस्कशन किया था, ठीक है, नथिंग डिफरेंट। एलिमेंट्स के लिए क्या होगा, इट विल बी असाइंड जीरो, ठीक है, एलिमेंट्स के लिए इट विल बी असाइंड जीरो, कौन से फॉर्म में, इन देयर मोस्ट स्टेबल नेचुरली अकरिंग फॉर्म, तो जैसे कार्बन ग्रेफाइट हो गया, ठीक है, तो उसके लिए डेल्टा जी एफ नॉट क्या होगा, कार्बन ग्रेफाइट के लिए जीरो। वॉट अबाउट कार्बन डायमंड, इट विल बी समथिंग नॉन जीरो, ठीक है। अच्छा, कंपाउंड्स के लिए नोटिस करना, कंपाउंड्स के लिए डेल्टा जी एफ नॉट, इट इज एग्जैक्टली द सेम डेफिनेशन, द चेंज इन गिब्स फ्री एनर्जी व्हेन वन मोल ऑफ कंपाउंड, when one mole of compound is formed from its constituent elements in their most stable naturally occurring form under standard conditions, theek hai, exactly jaise humne delta hf not define kara tha compounds ke liye, waise hi delta gf not bhi define kar rahe hain, and based on these definitions hum log kisi bhi reaction ka, theek hai, kisi bhi reaction ka delta g not agar mujhe nikalna hoga, theek hai, to main products ka delta g not formation and reactants ka delta G naught formation ke terms mein nikal sakta hun. I will have to multiply them by their stoichiometric coefficients and I will get the delta G naught of the reaction. Now this is something, agar sab standard state mein hai to aise likh denge, agar maan lo non-standard state mein to aise likh denge, like just not ka sign hatana hai aapko, to wo non-standard state mein jo bhi Gibbs free energy ka change hoga wo aa jayega, theek hai. To aapko डेल्टा जी और डेल्टा जी नॉट के बीच में जो एक बेसिक डिफरेंस है वो समझ में आ रहा है, ओके. नाउ कंटिन्यूइंग द फैक्ट, जैसे मैंने आपको बताया था कि डेल्टा जी और डेल्टा जी नॉट को मैंने इसीलिए डिस्टिंग्विश करा ताकि ये नोट एकदम आपके दिमाग में क्रिस्टल क्लियर रहे, जो मैंने येलो में यहाँ पे हाईलाइट करा हुआ है, कि जो कंडीशन ऑफ स्पॉन्टेनिटी होती है डेल्टा जी लेस देन जीरो, वो कंडीशन डेल्टा जी पर एप्लीकेबल होती है, डेल्टा जी नॉट पर नहीं, ठीक है. तो कल को कोई भी रिएक्शन आपके सामने आ रहा है, ठीक है, मान लो ये रिएक्शन आपके सामने आ रहा है कि ए प्लस बी इज गिविंग सी, ठीक है, एंड ये गैशियस है, ये गैशियस है, ये गैशियस है, मान लो कुछ भी है, एंड मैं आपको पूछूं कि ये रिएक्शन होगा कि नहीं होगा, ठीक है, फिजिबल, फिजिबल या फिर आई यूज द वर्ड स्पॉन्टेनियस, होगा कि नहीं होगा, तो आप मुझे डेल्टा जी कैलकुलेट करके बताओगे, ठीक है, मैं डेटा आपको दूंगा, अप्रोप्रिएट डेटा जो भी लगेगा, एंड अगर डेल्टा जी लेस देन जीरो आ रहा है तो आप बोलोगे कि हाँ ठीक है, रिएक्शन होगा, अदरवाइज नहीं होगा, ठीक है. आप डेल्टा जी नॉट नहीं कैलकुलेट करोगे, डेल्टा जी नॉट विल बी सेइंग कि वेदर स्टैंडर्ड स्टेट में स्पॉन्टेनिटी है कि नहीं है, ठीक है, जस्ट एक स्पेसिफिक स्टैंडर्ड स्टेट में स्पॉन्टेनिटी नॉन स्पॉन्टेनिटी की बात करना हो जाएगा. किसी भी जनरल कंडीशन में अगर मुझे स्पॉन्टेनिटी नॉन स्पॉन्टेनिटी जज करनी है एक रिएक्शन की अंडर कॉन्स्टेंट टेम्परेचर प्रेशर कंडीशंस, तो इट विल बी बेस्ड ऑन डेल्टा जी एंड नॉट डेल्टा जी नॉट, ठीक है. इवन जो एक कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम भी हमने बताया, डेल्टा जी इक्वल टू जीरो है, नॉट डेल्टा जी नॉट इक्वल टू जीरो, ठीक है, डेल्टा जी इक्वल टू जीरो रहेगा. ये दो चीजें हैं, ये आगे बहुत काम आएंगे आप लोगों के, इसलिए आई एम हाईलाइटिंग इट अप फ्रंट. एक नेक्स्ट चैप्टर जो रहेगा उसी में भी ये बहुत काम आएगा, ठीक है. हाँ, वैल्यूज कैसे निकालेंगे वो सब मैं डेटा वगैरह दूंगा ना आपको. अच्छा, हैविंग सेट दिस यहाँ पे नोटिस करना, अब मैं एक रिजल्ट दिखा रहा हूं, बट वो रिजल्ट इस चैप्टर में यूज नहीं होगा, ठीक है, अगले चैप्टर में यूज होगा,
which is the relationship between delta G and delta G naught. इस चैप्टर में उसका लाइक यूज नहीं है इतना, बस मैं दिखाने के लिए दिखा रहा हूँ, ऑल्दो अगले चैप्टर में भी मैं बताऊंगा. द रिलेशनशिप इज एज फॉलोज दैट डेल्टा जी इज इक्वल टू डेल्टा जी नॉट प्लस आर टी लॉन क्यू. नाउ अब डेफिनेटली आपके दिमाग में पहला क्वेश्चन ये आएगा कि इसका डेरिवेशन क्या है, कहाँ से आया, हाउ डिड इट कम इन. The thing is, iska derivation isn't part of our syllabus. It requires you to develop the knowledge of chemical potential and certain other concepts in higher thermodynamics. To hum log iske derivation mein jaate nahi hain. Hamare iska hai derivation hai, but hamare syllabus ke hisab se important nahi hai. To isiliye hum log uski depth mein ghuste nahi hain. Hamare liye relationship aisa ho jayega ki ha, ye starting point hai. And that too, it will be something important in the upcoming chapters, not in this chapter. ठीक है, आगे chemical equilibrium chapter रहेगा या फिर electrochemistry chapter रहेगा, उसमें ये relationship बहुत ज़्यादा use होगा. ठीक है, वहाँ पे आप देखोगे इसको extensively use करेंगे हम लोग. इसमें बस मैं introduce कर रहा हूँ कि एक starting point हो गया. ठीक है, ये Q जो रहता है ये भी मैं केमिकल इक्विलिब्रियम चैप्टर में ही डिटेल में एस्टैब्लिश करूंगा. ठीक है, क्यू जो होता है रिएक्शन कोशेंट कहते हैं इसको, विच रिप्रेजेंट्स द पार्टिसिपेशन ऑफ रिएक्शन स्पीशीज इन अ रिएक्शन रिलेटिव टू देयर स्टैंडर्ड स्टेट. ठीक है, तो मैंने ये चार पांच वर्ड्स बोल दिए इंग्लिश में, जिसमें से आई एम श्योर कि आप लोगों को कुछ चीज़ें समझ में आएंगी, कुछ चीज़ें नहीं समझ में आएंगी. तो अभी जस्ट नोट कीपिंग के पर्पज से मैं इसको यहाँ पे रख रहा हूँ, आप भी अपने नोट्स में यहाँ पे इंक्लूड रखना. हम लोग इसको यूज करेंगे डिटेल में जब हम नेक्स्ट चैप्टर केमिकल इक्विलिब्रियम डिस्कस करेंगे. ठीक है, नाउ अब कमिंग बैक टू द फैक्ट कि हम लोग न्यूमेरिकल्स करना चाहते हैं गिब्स फ्री एनर्जी से रिलेटेड, एंड द एस्पेक्ट कि यू नो गिब्स फ्री एनर्जी और द कंडीशन ऑफ स्पॉन्टेनिटी, ये हमको डेल्टा जी पर अप्लाई करनी होती है, डेल्टा जी नॉट पर नहीं. There is a very, very important message which I would want to highlight. ठीक है, read कर लो यहाँ पे मैंने क्या लिखा है. That despite highlighting the difference between delta G and delta G naught, and stressing upon the fact that the second law is to be applied on delta G and not delta G naught, there are many questions which are faulty, or you can say incomplete in the booklet, in other books also that you come across, जिसमें what they have done is that they have applied the condition of spontaneity on delta G naught. जैसे मैं आपको question दिखाता हूँ, जैसे ये वाला question notice करना. For the reaction, delta H naught दे दिया और delta S naught दे दिया. और options आप read करोगे तो उसमें स्पॉन्टेनिटी के ऊपर बात करा जा रहा है कि कौन से टेम्परेचर के ऊपर नीचे लाइक स्पॉन्टेनिटी नॉन स्पॉन्टेनिटी रहेगी. अब इस क्वेश्चन में सबसे बेसिक फ्लॉ ही यही है कि ये जो कंडीशन ऑफ स्पॉन्टेनिटी नॉन स्पॉन्टेनिटी होती है ये डेल्टा जी पर अप्लाई करी जाती है. तो डेल्टा जी के लिए जो डेटा लगेगा वो डेल्टा एच का एंड डेल्टा एस का लगेगा, ना कि डेल्टा एच नॉट का या डेल्टा एस नॉट का. एंड ये एक क्वेश्चन नहीं है, ऐसे और भी क्वेश्चंस हैं, मैंने इसलिए यहाँ पे हाईलाइट करे हैं. एंड ये चीज़ मैं इसीलिए आपको अपफ्रंट पहले से बता रहा हूँ बिकॉज ये डाउट आप लोगों को खुद को आता जब आप क्वेश्चन सॉल्व करते. एंड आप सबको तो नहीं आता, ठीक है, क्योंकि कुछ ही स्टूडेंट्स होते हैं जो अपना दिमाग लगा के और बहुत डिलीजेंटली सॉल्व करते हैं. बट आई नो इस बैच में आई नो फॉर अ फैक्ट दैट देर आर 5, 7, 8 स्टूडेंट्स जिनको ये डाउट्स डेफिनेटली आता कि ये सर मतलब कहीं बार डेल्टा एच नॉट एस नॉट का डेटा दे रहे हैं, कहीं बार डेल्टा एच डेल्टा एस का, ये कंडीशन ऑफ स्पॉन्टेनिटी लगानी किस पर है. एंड उनके दिमाग में कन्फ्यूजन रहता विच शुडंट हैव बीन, बट ये एक चीज़ है जो कि नॉट जस्ट इन द बुकलेट, इवन इनफैक्ट आप इंडियन ऑथर्स की और भी बुक्स देखोगे ना तो उनमें ये गड़बड़ मिल जाती है.
ठीक है, दैट दे अप्लाइड द कंडीशन ऑफ स्पॉन्टेनिटी ऑन डेल्टा एच नॉट एंड डेल्टा एस नॉट के डेटा पर. अब इन क्वेश्चन को हम लोग ये अज्यूम कर सकते हैं, ठीक है, इन क्वेश्चन में मैं ये अजम्पशन लेके चल सकता हूँ दैट ऑल दीज क्वेश्चन दे आर मेंट टू चेक स्पॉन्टेनिटी अंडर स्टैंडर्ड कंडीशन. ठीक है, इसीलिए उनका डेल्टा एच नॉट एंड डेल्टा एस नॉट का डेटा दे दिया है. तो स्टैंडर्ड कंडीशन में बता दो स्पॉन्टेनियस होगा कि नहीं होगा. तो फिर ठीक है, स्टैंडर्ड स्टेट का डेटा यूज कर लो और डेल्टा जी नॉट के हिसाब से आंसर कर दो. बट इन जनरल किसी भी रिएक्शन के लिए अगर मुझे एनालिसिस करना होता है, डेल्टा जी पर अप्लाई करता हूं मैं मेरा सेकंड लॉ का कंडीशन. डेल्टा जी पर डेल्टा एच डेल्टा एस का डेटा यूज करके, ठीक है. अब स्टिल लेट से आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना ही है, ठीक है, तो ये अज्यूम कर लेते हैं कि हमको तो डेल्टा जी नॉट की कैलकुलेशन देखनी है एंड स्पॉन्टेनिटी जो चेक करनी है वो स्टैंडर्ड कंडीशन में करनी है. तो गिवन दैट थॉट प्रोसेस, तो अब हम कैसे सॉल्व करें इसको. हाँ, अगर ये दिया होता, हाँ अगर क्वेश्चन में ये दिया होता कि इस रिएक्शन की बारे में दैट फॉर द रिएक्शन फलाना फलाना अंडर स्टैंडर्ड कंडीशन, है ना, ऐसा लिखा होता और उसका मतलब क्या होता, ये सॉलिड है, सॉलिड है तो मतलब ये प्योर होगा, ये सॉलिड है तो मतलब ये प्योर होगा, CO2 है तो मतलब ये 1 bar होगा, ठीक है, ये स्टैंडर्ड कंडीशन का मीनिंग हो जाता. और फिर मुझसे बोला जाता कि चेक फॉर स्पॉन्टेनिटी नॉन स्पॉन्टेनिटी, तो फिर एक कंडीशन ये क्वेश्चन प्रॉपर एकदम एक्यूरेट रहता. हाँ, तो अब मुझे निकाल के बताओ क्या रहेगा इसका आंसर 32nd क्वेश्चन का. हाँ ठीक है अमन, आप अगले क्वेश्चन पे भी वर्क कर सकते हो, आप इनफैक्ट तीनों पे वर्क कर सकते हो, बाकी जनता एक एक करके करना शुरू करो. गेट मी द आंसर टू द 32nd क्वेश्चन फर्स्ट. हाँ राइट मिर्जा, राइट सर्वेश, राइट गौतम, नहीं सही है, 32nd का आपने नहीं सही दिया. अली आपने भी 32nd का सही नहीं दिया. आप यहाँ पे देखो ना, फॉर स्पॉन्टेनिटी मुझे क्या करना रहेगा, for spontaneous reaction delta g should be less than 0, ठीक है, और delta h minus t delta s should be less than 0, right? अब इससे directly ये मत लिखना, ठीक है, that t is greater than delta h by delta s, ठीक है, जो आपने करा था ना अमान, ठीक है, इसमें inequality का sign ना reverse हो जाता है अगर इनमें से डेल्टा एच या डेल्टा एस में कोई सा भी एक नेगेटिव हुआ तो, ठीक है, तो डोंट डायरेक्टली यूज दिस कि अचानक यहां से यहां पे आ गए, ठीक है, साइंस के बारे में केयरफुल रहना. तो यहां पर 178.3 इंटू 10 की पावर 3 माइनस टी इंटू 160, ठीक है, जूल किलो जूल का भी ध्यान रखना, जूल किलो जूल का has to be less than 0. तो इससे आपका टेम्परेचर आ जाएगा greater than 1114 Kelvin. ठीक है, जब आप सॉल्व करोगे, ठीक है, तो ये अबव वाला जो था ना, अबव, वो अबव इस ग्रेटर से समझ में आएगा, ठीक है, एंड उससे डी ऑप्शन आपका आंसर आएगा, ठीक है. हाँ 37th का, हाँ ईशान आपका सही है, करेक्ट.
37th का, हाँ प्रेशर सर्वेश आपका सही है। 34th का अमान आई थिंक गलत है, एक बार चेक करो दोबारा। हाँ 37th का यस करेक्ट आंसर इज सी ऑप्शन, एग्जैक्टली जैसे ऊपर करा है। ठीक है, ये वर्ड मिनिमम जो है वो भी आपको समझ में आ जाएगा कि मिनिमम वर्ड क्यों यूज किया जा रहा है, बिकॉज आप वापस से सॉल्व करोगे इसमें, राइट right? तो आपको ये आ जाएगा 85। ठीक है, यही सेम स्टेप्स हैं जो ऊपर यूज करने हैं, मैं बार बार पूरे स्टेप्स नहीं लिखता, तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि ये कैसा हो जाएगा। 85 इंटू 10 की पावर 3 माइनस टी इंटू 198 शुड बी लेस देन 0, तो उससे टी ग्रेटर देन 429.3 केल्विन आ जाएगा। ठीक है, तो मिनिमम टेम्परेचर एट विच द बिलो प्रोसेस इज स्पॉन्टेनियस, तो वो 429.3 केल्विन आना चाहिए। 34th में वॉट इज द कैच, द कैच इज कि आपको डेल्टा ई नॉट का डेटा दिया है और आपको डेल्टा एच नॉट का डेटा लगेगा, तो आई होप आप यहाँ पर डेल्टा एच नॉट निकाल रहे थे डेल्टा एन जी आर टी यूज करके। ठीक है, तो यहां पर आपने ये डेल्टा एच नॉट इज इक्वल टू डेल्टा ई नॉट प्लस डेल्टा एन जी आर टी निकाला, डेल्टा एन जी में ये एन, डेल्टा एन जी कितना हो जाएगा 2 माइनस 3 दैट इज माइनस 1 रहेगा ना डेल्टा एन जी। तो उससे आपका ये डेल्टा एच नॉट का वैल्यू आ जाएगा, एक बार ही डेल्टा एच नॉट का वैल्यू आ गया तो उसके बाद में फिर आप डेल्टा जी नॉट का वैल्यू निकाल लो, डेल्टा एच नॉट माइनस टी डेल्टा एस नॉट, और वो आप जब वैल्यू निकालोगे तो वो पॉजिटिव आ जाएगी, पॉजिटिव आने का मतलब हो जाएगा द रिएक्शन इज नॉट फीजिबल। ठीक है, समझ में आया बाकी लोगों को भी कैसे करना है ये? Is this clear with everyone? Disconnected because of the connectivity. अभी मेरी आवाज आ रही है? Can you guys hear me? Okay. ठीक है। हाँ, तो जैसे मैं पूछ रहा था कि ये इतना पार्ट समझ में आया आपको, ये वाले क्वेश्चंस? अच्छा, अब इसमें एक और इम्पॉर्टेंट चीज अब नोटिस करना। ठीक है, तो अब आप और क्वेश्चंस भी देखोगे बुकलेट में। ठीक है, जैसे आप ये वाले क्वेश्चंस भी देखोगे, जैसे मैंने यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स करे, तो यहाँ पर आप नोटिस करोगे कि वैसे ही क्वेश्चन है जैसे ऊपर थे कि रिएक्शन दे दी, डेल्टा एच डेल्टा एस का दे दिया डेटा, और स्पॉन्टेनिटी नॉन स्पॉन्टेनिटी के बारे में पूछा जा रहा है, क्या टेम्परेचर कौन से टेम्परेचर पे कैसा रहेगा। ठीक है, नाउ अब इन क्वेश्चंस में भी आपको एक डाउट आएगा। ठीक है, आप लोगों को अभी तो नहीं आएगा क्योंकि आप लोग अभी जस्ट थोड़ा प्रैक्टिस करना शुरू हुए हो कॉन्सेप्ट्स की, क्वेश्चंस की, लेकिन जब आप बाद में, ठीक है, इस चीज को देखोगे समझोगे तो उसमें डाउट ये आएगा आप लोगों को, जो कि कुछ इस तरीके से रहेगा, यहाँ पे नोटिस करना दैट इन क्वेश्चंस में एक अजम्पशन लिया जा रहा है। ठीक है, एंड दिस इज अ फेयर इनफ अजम्पशन, आई विल नॉट कॉल दिस एज अ फॉल्ट और आई विल नॉट कॉल दिस एज अ गड़बड़, दिस इज अ फेयर इनफ अजम्पशन जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए, दैट इन रिएक्शंस में या इन क्वेश्चंस में एक अजम्पशन जो लिया जा रहा है वो ये लिया जा रहा है, इधर राइट हैंड साइड पे नोटिस करना, दैट डेल्टा एच एंड डेल्टा एस आरंट वेयरिंग विद टेम्परेचर। ठीक है, दे aren't वेयरिंग मच विद टेम्परेचर, ऑल्दो ये मतलब प्रैक्टिकली वेरी करते हैं, डेल्टा एच टेम्परेचर के साथ में कैसे वेरी करता है ये हमने दो क्लास पहले या तीन क्लास पहले पढ़ा भी था। डू यू रिमेंबर किरचॉफ इक्वेशन?
राइट, तो उसमें मैंने बताया था ना ये वाला कि करेक्ट करेक्ट डेल्टा एच एट टी टू विल बी इक्वल टू डेल्टा एच एट टी वन प्लस इंटीग्रल डेल्टा सी पी रिएक्शन डी टी टी वन से टी टू, राइट। तो वी नो फॉर अ फैक्ट कि ये जो डेल्टा एच है रिएक्शन का वो टेम्परेचर के साथ में वेरी करता है, ठीक है। जो डेल्टा एस है उसका भी मैं आपको लिखवा दूंगा कैसे वेरी करता है, बट वो भी वेरी करता है, ठीक है। दीज प्रॉपर्टीज डेल्टा एच डेल्टा टी ये वेरी करते हैं विद टेम्परेचर। नाउ इन क्वेश्चंस में जब आप देखोगे तो इन क्वेश्चंस में क्या है, एक पर्टिकुलर वैल्यू दे दी ये डेल्टा एच की और डेल्टा एस की, ठीक है। और उस वैल्यू को देने के बाद में दे आर आस्किंग कि कौन से टेम्परेचर पे लाइक स्पॉन्टेनियस नॉन स्पॉन्टेनियस होगा। तो इसमें क्या अजम्पशन जा रहा है, नाउ आई होप यू अंडरस्टैंड द अजम्पशन। द अजम्पशन दैट इज गोइंग इज दैट डेल्टा एच एंड डेल्टा एस आर नॉट वेरिंग विद टेम्परेचर, एंड आपको भी यही अजम्पशन मानते हुए चलना है, यही अजम्पशन ध्यान में रखते हुए चलना है वाइल सॉल्विंग क्वेश्चंस, ठीक है, क्योंकि आपको और कुछ डेटा दिया हुआ ही नहीं है। ठीक है, हाँ हाँ बहुत सही, एकदम फटाफट फटाफट आंसर निकालते जा रहे हो तुम लोग, बाकी लोगों को भी मौका दूंगा मैं। 33rd का आंसर निकालो, बाकी लोग भी निकालो। हाँ अमान तुम्हारा सही है, सर्वेश तुमने केयरलेस मिस्टेक कर दी है, मिर्जा तुम्हारा भी 33 का सही है। हाँ अमान को पता है सर्वेश ने कौन सी मिस्टेक करी है, केल्विन केल्विन डिग्री सेंटीग्रेड वाली मिस्टेक कर दी। हाँ ये अली ने भी वही मिस्टेक करी है। अभी समझ में आया सर्वेश? यहाँ पर डेल्टा एच माइनस टी डेल्टा एस जब आप करोगे, ठीक है, जगह तो यहाँ पे है नहीं बट थोड़ी सी जगह को मैं यूज कर लेता हूँ, डेल्टा एच माइनस टी डेल्टा एस, ठीक है, लेस देन जीरो ये कंडीशन रहेगी, तो माइनस 49 इंटू 10 की पावर 3 माइनस टी इंटू ये चीज़ हो गई माइनस 40.2 लेस देन जीरो, तो इससे जो टी बनेगा वो लेस देन 1219 केल्विन आएगा, ठीक है। तो मेरा आंसर डिग्री सेंटीग्रेड में दिया हुआ है ऑप्शंस में, ठीक है। हाँ 40th का क्या आंसर रहेगा, 40th का, हाँ ठीक है अमन, राइट अली, ठीक है। एंड ये ग्रेटर देन का साइन भी समझ में आ रहा है ना, दैट ग्रेटर देन का क्यों रहेगा, ठीक है, नॉट बी स्पॉन्टेनियस, ठीक है, जस्ट वैल्यू तो आप निकाल ही रहे हो, बट आई वुड रेकमेंड कि साइन के ऊपर भी फोकस करना कि वो ग्रेटर देन रहेगा लेस देन रहेगा स्पॉन्टेनिटी नॉन स्पॉन्टेनिटी के लिए, क्योंकि इन पे मैं ट्रिक क्वेश्चन बना सकता हूँ कभी भी कुछ भी, ठीक है। मैं इसी क्वेश्चन में एक ऑप्शन ऐसा भी डाल देता लेस देन 400 केल्विन, ठीक है, और फिर गड़बड़ हो जाती क्योंकि आपने साइन पे ध्यान नहीं दिया, ठीक है। तो यस 40th का डी ऑप्शन इज द करेक्ट वन। 43rd is like simple maths. Correct Ishan, correct Sarvesh, correct Aman, correct Mirza. Haan Gautam, correct. In which of the following case it is possible at any temperature? Matlab delta H minus T delta S should be less than zero. ठीक है, तो वो कब होगा, जब delta H negative है और delta S positive है, तो कोई सा भी टेम्परेचर आप लोगे तो ये लेफ्ट हैंड साइड पूरा नेगेटिव ही रहेगा ना, ए वुड बी द करेक्ट आंसर। एंड इसी का ऑपोजिट हो गया नेक्स्ट क्वेश्चन कि इट इज इम्पॉसिबल एट एनी टेम्परेचर, इम्पॉसिबल एट एनी टेम्परेचर कब होगा, एग्जैक्टली उल्टा लिखना है उसका, करेक्ट। तो ये ए ऑप्शन आपका आंसर रहेगा।
ठीक है। ऑल राइट, नाउ अब 29th क्वेश्चन में, हाँ 29th क्वेश्चन में आई एम श्योर ये ग्राफ को मैं थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूं। में हाँ सर्वेश, अमान, ईशान आप लोगों का आंसर सही है, गौतम नहीं। चेक करो, नहीं सही है। राइट मिर्जा, हाँ आपका तो आपका ठीक है, अभी सही हम आपका ठीक है। हर्ष नहीं, आप देखो ना यहाँ पर ये जो डेल्टा जी वर्सेस टी का ग्राफ है, तो ये डेल्टा जी इज इक्वल टू डेल्टा एच माइनस टी डेल्टा एस, ये इक्वेशन है राइट। ये मेरा वाई एक्सिस पे प्लॉट करा जा रहा है और ये मेरा एक्स एक्सिस पे प्लॉट करा जा रहा है राइट। तो अगर मैं यहाँ पे कंपैरिजन करूंगा तो मेरा स्लोप क्या हो गया, स्लोप इज माइनस डेल्टा एस एंड वाई इंटरसेप्ट क्या हो गया, ये तो आपने स्ट्रेट लाइन पढ़ लिया ना इतना अच्छे से, स्ट्रेट लाइन क्या हो गया डेल्टा एच राइट। एंड यहाँ पर स्लोप आप देख रहे हो नेगेटिव है, तो इसका मतलब क्या हो गया डेल्टा एस ग्रेटर देन जीरो हो गया। एंड वाई इंटरसेप्ट कैसा दिख रहा है, वाई इंटरसेप्ट यहाँ पे इस ग्राफ में वाई इंटरसेप्ट पॉजिटिव दिख रहा है ना राइट, तो डेल्टा एच ग्रेटर देन जीरो है, तो ये मेरा ए ऑप्शन आंसर बैठ गया ना सीधे सीधे, समझ में आया कैसे करना था। हाँ अरे सम्स की कमी नहीं आएगी सर्वेश, रुक जाओ तुम, अभी मैं मतलब बेसिक एस्पेक्ट समझा रहा हूँ। अब मैं आपको एक सम देता हूँ ठीक है, तो आप वो ट्राई करना। जैसे मैंने आपको बताया थर्मो में अभी तीन चार चार लेक्चर और मान लो पूरा हो जाएगा आपका। फिर जैसा मैंने आपको बताया दैट दी अबव अजम्पशन is fairly common. What was the above assumption? That delta H and delta S aren't varying much with temperature. हाँ हाँ उसके बाद में equilibrium chapter करेंगे. So the above assumption is fairly common as accurate calculations require much more data and conceptual knowledge. That अगर आपको डेल्टा जी डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर पे स्टडी करना है तो उसके लिए जेन्युइनली लाइक कॉन्सेप्चुअली यू शुड बी वेरी साउंड वेरी क्लियर एंड इट रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ डेटा। नाउ ये चीज जो है एडवांस के सिलेबस में है ठीक है, मैं एक क्वेश्चन भी आपको कराऊंगा अभी उस पर, मेंस में नहीं है ठीक है, तो मेंस में इतना डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है, बट एडवांस में डेफिनेटली रहेगी। एंड जो क्वेश्चन मैं आपको कराने जा रहा हूं इट्स अ डिफिकल्ट क्वेश्चन, इफ यू आर एबल टू क्रैक इट तो बहुत अच्छी बात है। लेट मी रिमूव द आंसर्स फर्स्ट,
गिव मी वन मोमेंट. ऑल राइट, तो ये क्वेश्चन है, तीन पार्ट्स हैं इस क्वेश्चन के, एंड आप लोग रीड करोगे तो आपको समझ में आएगा क्वेश्चन क्या बोल रहा है. बट मैं एक बार क्विकली समराइज कर देता हूँ बिफोर यू स्टार्ट रीडिंग द क्वेश्चन, ठीक है? तो यहाँ पे राइट हैंड साइड पे नोटिस करना, ये राइट हैंड साइड पे इस क्वेश्चन की समरी है. द समरी इज कि H2O सॉलिड एंड H2O लिक्विड, राइट, आइस एंड वाटर, ये 0 डिग्री सेंटीग्रेड एंड 1 ATM पर तो इक्विलिब्रियम में रहते हैं. यानी कि ये जो सिस्टम है इसका डेल्टा जी इक्वल टू 0 रहेगा एट 0 डिग्री सेंटीग्रेड एंड 1 ATM, ठीक है? अब इस क्वेश्चन में इसी प्रोसेस पर, ठीक है, आप नोटिस करना, सेम H2O सॉलिड H2O लिक्विड के बारे में मैं डेल्टा जी पूछ रहा हूं, ठीक है, बट मैं पूछ रहा हूं -10 डिग्री सेंटीग्रेड एंड 1 ATM पर, -10 डिग्री सेंटीग्रेड एंड 1 ATM पर. नाउ इंट्यूटिवली -10 डिग्री सेंटीग्रेड 1 ATM पर ये रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगा कि नॉन स्पॉन्टेनियस होगा? -10 डिग्री सेंटीग्रेड पर लाइक नॉन स्पॉन्टेनियस होगा, करेक्ट? आइस थोड़ी ना वाटर में जाएगा. तो यानी कि जो डेल्टा जी का वैल्यू है वो पॉजिटिव आना चाहिए, ठीक है? हम लोग इतना इन्फर कर सकते हैं सेकेंड लॉ की नॉलेज के बेसिस पर कि जो भी वैल्यू आएगी डेल्टा जी की वो पॉजिटिव ही आएगी, ठीक है? बट क्या वैल्यू आएगी, क्या कैलकुलेशन रहेगी, वो अब मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूं, ठीक है? तो हेयर इज द क्वेश्चन, हेयर इज द रेलेवेंट डेटा, एंड नाउ यू कैन रीड, टेक योर टाइम एंड देन आंसर वन बाय वन, ठीक है? हाँ, थर्ड वाले पार्ट का सबसे आसान है. थर्ड वाला पार्ट करेक्ट, थर्ड वाला क्वेश्चन इज समथिंग विच इज बेस्ड ऑन आर नॉलेज ऑफ वाटर आइस इक्विलिब्रियम. तो 273 केल्विन पर तो ये इक्विलिब्रियम रहता है एंड 280 पर स्पॉन्टेनियस होगा एंड 260 पर नॉन स्पॉन्टेनियस होगा, राइट? तो थर्ड का ए ऑप्शन तो आंसर है, वो मतलब ठीक है, दैट इज गुड, दैट इज समथिंग इफ यू रिमेंबर, यू आर able to remember the condition of spontaneity, very good. But I am asking now about question 1 and question 2. Iske upar focus karke batao. Haan, first ka, are very nice. Sarvesh Ishan ne pehle hi answer de diya aur wo bhi correct answer diya hai. Good. Baaki log bhi karo. ठीक है, जैसे मैंने बताया ये एडवांस के पर्सपेक्टिव से रेलेवेंट है, ठीक है? मेंस में इतना ट्रिकी क्वेश्चन आने का चांस कम है. हाँ, राइट अमन, एंड इसमें कैलसी यूज कर लेना, मतलब डेटा इतना अच्छा नहीं है, आप जब करने जाओगे तो जैसे पहले पार्ट में तो फिर भी बिना कैलसी के काम चल जाएगा, दूसरे पार्ट में लाइक दिक्कत आएगी. राइट प्रशस्त, राइट अमन. हाँ सर्वेश, आपका सेकंड का गलत है. हाँ अमन, ईशान, आप दोनों का भी सेकंड का गलत है. आप तीनों ने सेम ही आंसर दिया है, सर्वेश, अमन, ईशान, बट That answer is incorrect. नहीं नहीं, अब मैं ऐसे अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो नहीं चल रहा है, आप हिट एंड ट्रायल करते रहोगे, मतलब लॉजिक लगा के सॉल्व करके दो मुझे. हाँ सही है, फर्स्ट का आपका करेक्ट है. हाँ
हाँ सेकंड का सही, हम आपका भी करेक्ट है, गुड। राइट कृष्णा, तो आई एम अज्यूमिंग, आई एम होपिंग कि अभी फर्स्ट वाला जो है वो सबका आंसर आ रहा है। फर्स्ट वाले को कैसे करना है? फर्स्ट वाला तो सिंपल है, आपको इस रिएक्शन का 273 केल्विन पे डेल्टा एच दे दिया है, 6008.2 जूल पर मोल। ठीक है, ये क्वेश्चन में डेटा दिया हुआ है डेल्टा एच फ्यूजन का, ये 273 केल्विन का डेटा दिया हुआ है। अब 263 केल्विन का पूछा है, तो मैंने आपको किरचॉफ इक्वेशन बताया ही है, द वेरिएशन ऑफ डेल्टा एच विद टेम्परेचर। तो डेल्टा सी पी यहाँ पे दिया हुआ है डेटा, उसको आपने यूज करा, अप्लाई करा, एंड आपका आंसर ये बी ऑप्शन मैच कर जाता है। ठीक है, तो आई होप ये फर्स्ट वाला सबका आंसर आ रहा है। फर्स्ट वाले में किसी को कुछ डाउट है? हाँ, इंट्यूटिवली आप कह सकते थे सही है, इंट्यूटिवली, क्योंकि ये एंडोथर्मिक प्रोसेस है, तो उसके हिसाब से आप इंट्यूटिवली बोल सकते थे, बट अपने को कैलकुलेशन करनी थी ना। हाँ, अब सेकेंड वाले के बारे में। हाँ सर्वेश, सेकेंड वाले के बारे में आप नोटिस करना कि सम ऑफ यू हैव गिवन द सी ऑप्शन। ठीक है, आई थिंक ये सी ऑप्शन ही था ना, 21.36 या जो भी ऑप्शन था। ठीक है, तो कई बच्चों ने ये मेथड यूज कर लिया होगा कि 263 केल्विन पर हम लोग डेल्टा एस कैसे निकालेंगे। 273 केल्विन पर, तो देखो 273 केल्विन पर हम लोग कैसे यूज करा, डेल्टा एच है 273 अपॉन टी। क्यों? क्योंकि यहां पर 273 केल्विन 180 पर डेल्टा जी जीरो था, कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम था, इसके लिए मैंने डेल्टा एस है 273 ऐसा निकाल लिया, 22 जूल पर मोल केल्विन। ठीक है, अब अगर 263 पर भी आप ये फॉर्मूला अप्लाई करोगे, ठीक है, जो कि कुछ स्टूडेंट्स ने करा होगा जिसके वजह से उनका सी ऑप्शन आंसर आ रहा था, तो ये यहां पर एप्लीकेबल नहीं है। ठीक है, ये एप्लीकेबल क्यों नहीं है? क्योंकि यहां पर डेल्टा जी इक्वल टू जीरो नहीं है। ठीक है, डेल्टा जी ग्रेटर देन जीरो रहेगा, तो यू कांट कैलकुलेट डेल्टा एस बाय दिस फॉर्मूला ओवर हियर। तो अब हम क्या करें, नाउ व्हाट डू वी डू? तो अमान, तुम सही डायरेक्शंस पे जा रहे हो, बट मुझे कैलकुलेशन करके बताओ क्या आंसर आ रहा है। देखते हैं ईशान। मैं थोड़ा सा हिंट देता हूं आपको, डी एस इज इक्वल टू डी क्यू बाई टी। हाँ, हो सकता है मान आपका आंसर करेक्ट हो, मुझे वैल्यू याद नहीं आ रहा। स्क्रॉल करके दिखा देता हूँ ऑप्शंस क्या क्या थे। हाँ, देख लेते हैं। अच्छा, बाकी लोग भी अब यहाँ पे फोकस करो कि हम लोग अब कैसे वर्कआउट करेंगे। ठीक है, यहाँ पे जो डेल्टा एच में हम लोगों ने किया था कि डेल्टा एच 273 केल्विन का दिया हुआ है एंड डेल्टा एच 263 केल्विन का निकालना है, उसी तरीके से हम लोग यहाँ पर
डेल्टा एस 273 का निकाल चुके हैं, ठीक है, वैसे ये क्वेश्चन में दिया नहीं था बट हमने निकाल लिया, और मुझे डेल्टा एस 263 निकालना है, ठीक है, डेल्टा एस 263 अब मैं कैसे निकालूंगा, ठीक है, आई विल यहां पर स्टार्ट यूजिंग द सेम थॉट प्रोसेस जो मैंने किरचॉफ इक्वेशन में यूज करा था. नोटिस करना, ds was dq by t एंड कॉन्स्टेंट प्रेशर कंडीशंस में dq को मैं क्या लिख सकता हूँ, cpdt, ठीक है, और ये किसी भी सब्सटेंस के लिए वैलिड रहेगा. अब ये जो मैंने यहाँ पे लिखा है ds is equal to cpdt upon t, ये जो मेरा रिएक्शन है वो रिएक्शन में रिएक्टेंट्स के लिए भी एप्लीकेबल होगा, प्रोडक्ट्स के लिए भी एप्लीकेबल होगा, सबके लिए एप्लीकेबल होगा. तो मैं क्या करता हूँ, यही चीज़ प्रोडक्ट्स के लिए भी लिखता हूँ, रिएक्टेंट्स के लिए भी लिखता हूँ, और फिर उनको सब्ट्रैक्ट कर लेता हूँ ताकि रिएक्शन के लिए निकाल पाऊँ, ठीक है. रिएक्शन के लिए मेरा डेल्टा दोनों साइड पर लगा दूंगा मैं, राइट. तो डी डेल्टा एस विल बी इक्वल टू डेल्टा सी पी डी टी. डेल्टा सी पी क्या होता था, यू रिमेंबर, डेल्टा सी पी वॉज सी पी ऑफ प्रोडक्ट्स माइनस सी पी ऑफ रिएक्टेंट्स, ठीक है. जैसे हम लोग किरचॉफ इक्वेशन के बारे में बात कर रहे थे वैसे ही आई हैव नाउ डिराइव अ रिलेशनशिप बिटवीन डेल्टा एस एट टू डिफरेंट टेम्परेचर्स. ये समझ में आया सबको, इज एवरीवन क्लियर विद दिस स्टेप? यस सर. तो अब यहां पे मैं इंटीग्रेट कर सकता हूं, लाइक सीपी तो कांस्टेंट है तो वो इंटीग्रल के बाहर आ जाएगा एंड 1 अपॉन टी का इंटीग्रल लॉन हो जाएगा, ठीक है. एंड 273 केल्विन का डेटा मुझे दिया हुआ है तो मैं 263 केल्विन का निकाल लूंगा, तो ये 20.54 विच इज डी ऑप्शन से मैच करता है. हाँ, करेक्ट अमान. सर्वेश, तुमने भी ऐसे ही करा था या तुमने मतलब फ्लूक मार दिया? अच्छा, तुमने लाइक कैलकुलेशन में जाने के बजाय तुमने डेल्टा जी ग्रेटर देन 0 यूज किया. डेल्टा जी ग्रेटर देन 0 के लिए कौन सी वैल्यू एप्लीकेबल रहेगी आउट ऑफ द फोर ऑप्शंस? लास्ट में डेल्टा इज स्मॉलर देन 21.36, तो ऑप्शंस मैच किए. हां, शॉर्टकट लगाया, इतनी कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं पड़ी. हां, ये भी सही था. नहीं, अच्छा है, मतलब ये तो इनफैक्ट आई वुड से कि इट इज अ गुड थिंग, यू हैव सेव्ड अ लॉट ऑफ टाइम देन. हाँ, प्रशस्त ने भी ऐसे ही करा, वेरी गुड. तो इट सेव्ड अ लॉट ऑफ टाइम फॉर यू. नहीं, ठीक है ना, अभी जेई में एडवांस में देखो न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी आते हैं, कई बार ऑब्जेक्टिव भी आते हैं, तो अगर न्यूमेरिकल होता तो फिर सॉल्व करना पड़ता. ऑफकोर्स डेटा थोड़ा अच्छा देते बिकॉज ये ऐसे लॉन 263, लॉन 273 ये सब वैल्यूज सॉल्व करना अपने आप में चैलेंज हो जाता है, तो कुछ डेटा अच्छा ही देते हो सॉल्व करने के लिए ताकि आप लोग ही कर पाते, ठीक है. नहीं नहीं, इतना गंदा वैल्यू आपको एग्जाम में नहीं आएगा होगा, और एग्जाम में आएगा भी सही तो आपको मिलेगा कि किस तरीके से कैलकुलेट करें, ठीक है. ऑल राइट, नाउ अब नोटिस करना, अगर मुझे अब डेल्टा जी का वैल्यू निकालना है, ठीक है, यहाँ पे ध्यान से फोकस करना, तो वो क्या हो जाएगा, डेल्टा एच एट 263 माइनस 263 इनटू डेल्टा एस एट 263, ठीक है. दिस इज हाउ यू शुड गेट द करेक्ट वैल्यू ऑफ डेल्टा जी एट अ डिफरेंट टेम्परेचर. याद है ऊपर वाले क्वेश्चन में मैंने क्या करा था, ऊपर वाले क्वेश्चन में क्या हो रहा था, ऊपर वाले क्वेश्चन में ये टेम्परेचर भले ही चेंज कर दो बट डेल्टा एच और डेल्टा एस का एक कॉन्स्टेंट वैल्यू यूज करे जा रहे थे, ठीक है, विच वॉज नॉट एक्यूरेट. बट जैसे मैंने बताया कि क्वेश्चन में अगर डेटा नहीं है तो आप वैसे ही काम चलाना पड़ेगा, ठीक है. बट इस क्वेश्चन में स्पेसिफिकली आपको इतना डेटा दिया हुआ था तो आपने वो यूज करा एंड बेस्ड ऑन दैट आप लोगों ने ये कैलकुलेट करा. अब आप जब ये डेटा डालोगे, डेल्टा एच एट 263 वाला, डेल्टा एस एट 263 वाला, तो आप देखोगे कि डेल्टा जी का वैल्यू आएगा पॉजिटिव, विच इज व्हाट वी वर एक्सपेक्टिंग, कि आना भी चाहिए था.
ठीक है, समझ में आया ये? Is this clear with everyone? Okay. अब sometimes ये जो Kirchhoff equation और ये जो मैंने delta S का variation की equation लिखी है, ठीक है, ये चीज को हम लोग like fundamentally derive भी कर सकते हैं, ठीक है, in this फॉर्मेट. मैं यहाँ पे आप लोगों के लिए कर देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे नोटिस करना. लेट मी रब सम पार्ट्स एंड देन फिर हम लोग डिस्कस करते हैं. ओके, लेट मी रब ऑल ऑफ दिस. अब इफ आई समराइज द क्वेश्चन, ठीक है, जो ऊपर वाला क्वेश्चन था, if I try to summarize that question, तो T1 temperature पर 1 atm 273 kelvin पर मुझे इस reaction का, ठीक है, delta H दे दिया था, ठीक है, and मुझे बोला था कि ये इसका melting point है. melting point का मतलब क्या हो गया कि ये equilibrium condition है, यानी कि इस situation पे delta G zero रहेगा और उससे मैं डेल्टा एस निकाल सकता हूं, डेल्टा एच अपॉन डेल्टा टी करके, डेल्टा एच अपॉन टी करके, सॉरी, ठीक है. ये मुझे इतना पार्ट क्वेश्चन में गिवन था और मुझे पूछा जा रहा था कि टी टू टेम्परेचर, ठीक है, टी टू टेम्परेचर इज नॉट द मेल्टिंग पॉइंट, ठीक है, दिस इज नॉट द मेल्टिंग पॉइंट, दिस इज नॉट द इक्विलिब्रियम कंडीशन, ठीक है. इस सिचुएशन में मुझसे पूछा जा रहा था कि डेल्टा एच और डेल्टा एस कितना होगा, राइट, इफ आई समराइज द एंटायर क्वेश्चन. नाउ आई कुड हैव डन दिस क्वेश्चन आइदर बाय द अबव मेथड जो मैंने ऊपर लिखा, और आई कुड हैव डन दिस क्वेश्चन इन अ वेरी फंडामेंटल मैनर ऑल्सो. कैसे? यहां पे आप नोटिस करना, मैं साइकिल्स क्रिएट करूंगा, ठीक है, जैसे बॉर्नहेबर साइकिल था वैसे यहां पे मैं एक साइकिल क्रिएट कर रहा हूं कि ये मेरा इनिशियल है और ये मेरा फाइनल है, ठीक है. एक तरीका तो कैसा हो गया, डायरेक्टली मैं ऐसे इनिशियल से फाइनल चला गया. दूसरा तरीका क्या हो सकता है, इनडायरेक्टली मैं पहले यहां इनिशियल से इधर आऊं, ठीक है, फिर यहां पे कन्वर्जन की बात करूं और फिर इसको जो बन गया राइट हैंड साइड पे मेरा H2O लिक्विड 180 एम 273 केल्विन पे, उसको 180 एम 263 केल्विन या 273 केल्विन पर लेके आ जाऊं, ठीक है. तो ये क्या क्रिएट किया, मैंने साइकिल क्रिएट कर लिया. सो एक तो हो गया डायरेक्ट और एक हो गया इनडायरेक्ट. एंड क्योंकि डेल्टा और क्योंकि जो एच और एस है ये दोनों स्टेट फंक्शन है, तो जो मेरा एच का चेंज आया डायरेक्टली जाने में वही मेरा एच का चेंज इनडायरेक्टली जाने में भी आना चाहिए था, है कि नहीं. जो चेंज एच का डायरेक्टली जाने में हुआ वही इनडायरेक्टली जाने में भी आना चाहिए था, राइट. सेम गोज फॉर एस एस ऑल्सो. तो मैं वो चीज यहां पर कर सकता हूं, ठीक है. अब नोटिस करना कैसे, तो नाउ इफ यू रिमेंबर यहां पे नोटिस करना, व्हाट इज दिस प्रोसेस, व्हाट विल यू कॉल दिस प्रोसेस. दिस इज अ सॉलिड बीइंग कूल्ड डाउन अंडर कांस्टेंट प्रेशर कंडीशन, अ सॉलिड बीइंग कूल्ड डाउन अंडर कांस्टेंट प्रेशर कंडीशन. तो उसमें डेल्टा एच क्या होता है, एन सी पी डेल्टा टी, है कि नहीं है, राइट. तो यहां पर आपको वन मोल दिया हुआ है सीपी, सीपी ऑफ आइस, आइस आपको दिया हुआ है सीपी कितना है, और डेल्टा टी क्या हो जाएगा, 263 माइनस 273,
तो ये डेल्टा एच हो गया. व्हाट अबाउट डेल्टा एस? डू यू रिमेम्बर कूलिंग ऑफ सॉलिड में डेल्टा एस का फॉर्मूला क्या था? एन सी पी या फिर एम एस पी लॉन टी टू बाई टी वन, याद आ रहा है? एन सी पी लॉन टी टू बाई टी वन सॉलिड्स के लिए. तो वही चीज यहां पे अप्लाई कर देनी है विदाउट एनी प्रॉब्लम. ठीक है, तो ये हो जाएगा वन इंटू सी पी ऑफ आइस इंटू टेम्परेचर चेंज 263 माइनस 273. ठीक है, करेक्ट. हाँ, इसमें ऑफ कोर्स ये अजम्पशन है दैट सीपी इजंट वेरिंग विद टेम्परेचर, एंड वो डेटा क्वेश्चन में दिया हुआ है ना वैसा. लाइक इफ यू विल लुक इन द डेटा ऑफ द क्वेश्चन, तो उसमें सीपी की कांस्टेंट वैल्यू दी हुई है. ठीक है, आप यहाँ पे देखोगे ना ये ऊपर इस क्वेश्चन में ये सीपी की फिक्स्ड वैल्यूज दी हुई है. ऑलराइट, नाउ अब ऐसे में इस वाले प्रोसेस के बारे में भी लिख सकता हूं ना, ये वाला जो प्रोसेस है. डेंसिटी का डेटा क्यों दिया हुआ है वो मैं एक और क्वेश्चन कराऊंगा, इन विच आज तो मैंने क्या कराया आपको, डेल्टा जी का वेरिएशन विद द टेम्परेचर कराया ना. ठीक है, आप नोटिस करोगे डेल्टा जी का वेरिएशन विद टेम्परेचर. मैं इसी क्वेश्चन पे डेल्टा जी का वेरिएशन विद प्रेशर भी कराऊंगा. ठीक है, उसके लिए डेंसिटी का डेटा काम आएगा, तो थोड़ी देर होल्ड करो. यहां पर ये क्या हो जाएगा, लिक्विड की कूलिंग हो रही है, सॉरी लिक्विड की हीटिंग हो रही है, तो इसमें भी यही सेम एन सी पी डेल्टा टी का फॉर्मूला लगेगा. मोल्स वन है एंड यहाँ पे सी पी ऑफ वाटर लगेगा इंटू 273 माइनस 263, राइट. यहाँ पे डेल्टा एस का भी सेम फॉर्मूला लगेगा, एन सी पी लॉन टी टू बाई टी वन. सो इट विल बी वन इंटू सी पी ऑफ वाटर, राइट, इंटू लॉन 273 अपॉन 263. ओ, यहाँ पे एक्चुअली मैंने ये गलत लिख दिया ना, ये आपने पॉइंट आउट नहीं करा, यहाँ पे भी लॉन था 263 अपॉन 273. ठीक है, तो नाउ अब जो भी येलो में है उनको मैं ऐड अप करके ग्रीन के बराबर कर सकता हूँ. डायरेक्टली इज इक्वल टू इनडायरेक्टली होगा ना. समझ में आया? तो मैं इससे डेल्टा एच का रिजल्ट निकाल लूंगा, ऐसे डेल्टा एस का भी इक्वेशन लिख दूंगा, तो मुझे जो अननोन है 263 केल्विन वाले वो सब मिल जाएंगे. ठीक है, सो आई कुड हैव गॉन वाया दिस वे. ठीक है, जो मेथड वन था जिसमें मैं किरचॉफ इक्वेशन और ये इक्वेशन यूज कर रहा हूँ, और आई कुड हैव गॉन वाया दिस वे ऑल्सो. ठीक है, ये पार्ट समझ में आया आप लोगों को, कैसे करा हम लोगों ने जब डिटेल में डेटा दिया हो? ओके, अब इसमें मैं आपको थोड़ा सा एक डिटेल या यू कैन से एडिशनल पीस ऑफ इंफॉर्मेशन बता के रखता हूँ. ठीक है, यहाँ पे नोटिस करना. सो लेट मी यूज द हेल्प ऑफ बुकलेट ओनली एंड इसमें लेट मी समराइज दिस. जो मैंने ऊपर लिखा है ना आप लोगों के लिए, उसको मैं एक छोटे से टॉपिक के फॉर्म में समराइज कर देता हूँ. वेरिएशन ऑफ स्टेट फंक्शंस, ठीक है, कुछ स्टेट फंक्शंस का विद टेम्परेचर. ठीक है,
ठीक है। तो इसमें अभी आप लोगों के साथ में मैंने पहला एंथैल्पी का डिस्कशन किया, एंथैल्पी विद रिस्पेक्ट टू टेम्परेचर, वेरिएशन कैसा रहेगा, एंड इसमें वी इंश्योर दैट प्रेशर इज कॉन्स्टेंट। ठीक है, तो ये कैसा था, इफ यू रिमेंबर दैट डेल्टा एच वॉज क्यूपी। ठीक है, राइट, और यू कैन से दैट डी एच इज इक्वल टू डी क्यूपी। ठीक है, लेट मी स्टार्ट फ्रॉम हेयर। ठीक है, ये मैं थोड़ा एडवांस के पर्सपेक्टिव से चीजें बता रहा हूँ, ध्यान से नोटिस करना। डी एच इज इक्वल टू डी क्यूपी, एंड वॉट डू यू राइट डी क्यूपी एज, एन सी पी डी टी। ठीक है, तो यहां पर दिस फॉर्म इज रिटन, पार्शियल डेरिवेटिव यूज कर लेते हैं, डेल एच बाय डेल टी एट कॉन्स्टेंट प्रेशर इज इक्वल टू वॉट, एन सी पी। ठीक है, ये किसके लिए ट्रू है, फॉर ऑल सब्सटेंसेस। ठीक है, बी इट सॉलिड, लिक्विड, गैस, एलिमेंट, कंपाउंड, सबके लिए ट्रू है ये। ठीक है, अब अगर मैं किसी रिएक्शन के लिए लिखना चाह रहा हूं, ठीक है, तो रिएक्शन के लिए क्या होता है, रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट, सॉरी प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट, है ना, तो मैं यहां पर दोनों तरफ डेल्टा लगा देता हूं। ठीक है, क्योंकि यही चीज मैं प्रोडक्ट्स के लिए भी लिख सकता हूं और रिएक्टेंट्स के लिए भी लिख सकता हूं, राइट, तो इससे मेरी एक किरचॉफ इक्वेशन बन जाती है, राइट, दैट डेल्टा डी डेल्टा एच, ठीक है, एट टी वन टेम्परेचर, डेल्टा एच एट टी टू टेम्परेचर इज इक्वल टू, राइट, यहाँ पे कैसा था ये, इसको हम लोग डेल्टा सी पी रिएक्शन बोल देते हैं, डी टी, टी वन से टी टू, एंड ये अपन ने ऊपर निकाला हुआ है। ठीक है, तो काइंड ऑफ थोड़ा रेपिटेशन हो रहा है, बट इट इज समथिंग दैट रिक्वायर्स दैट बिट ऑफ रेपिटेशन। ओके, अब ये तो कैसा था, यहां पे नोटिस करना, ये एक मैंने एंथैल्पी का वेरिएशन दिखाया आपको विद रिस्पेक्ट टू टेम्परेचर। अब नोटिस करना समथिंग विच यू वुड बी एबल टू आंसर बाय योरसेल्फ, अगर कर पाते हो तो बहुत अच्छी बात है ना, एन वो इसी के अंदर आ गया ना, दिस एंटायर थिंग वाज डेल्टा एन सीपी, वो कोफिशिएंट्स मल्टीप्लाई होते हैं ना जो डेल्टा सीपी के अंदर, वो ये एन को कैप्चर कर लेते हैं ना। अच्छा, अब लेट मी आस्क यू, व्हाट विल बी द इक्वेशन फॉर राइटिंग वेरिएशन ऑफ यू इंटरनल एनर्जी with respect to temperature keeping volume constant, क्या आप लोग लिख सकते हो, मैं एक बार zoom out कर देता हूं। ठीक है, तो अभी आप ये ऊपर वाला देखो कि मैंने कैसे steps करे हैं, and then आप भी कोशिश करो if you are able to write the equations for it। हाँ, सही जा रहे हो अमन, सही जा रहे हो, सही है, करो करो, मुझे फिर फाइनल ऐसे रिजल्ट बता दो। करेक्ट सर्वेश, सही जा रहे हो।
राइट ईशान, ठीक है। सो कैसे जाना चाहिए था हमको? हाँ करेक्ट अमान, सो यू रिमेंबर डी यू वॉज डी क्यू अंडर कॉन्स्टेंट वॉल्यूम कंडीशन, राइट? एंड यू कैन राइट डी क्यू एज एन सी वी डी टी, राइट? सो यहाँ पे आपका ये आ जाएगा दैट डेल यू बाय डेल टी अंडर कॉन्स्टेंट वॉल्यूम कंडीशन इज इक्वल टू एन सी वी, राइट? दिस इज फॉर ऑल सब्सटेंस, ठीक है, फॉर एनी सब्सटेंस दैट यू आर कमिंग अक्रॉस, राइट? एंड इसी में अगर मैं दोनों तरफ डेल्टा ले लूँगा तो मैं रिएक्शन के लिए लिख रहा हूँ प्रोडक्ट्स माइनस रिएक्टेंट करके, डेल डेल्टा यू बाय डेल टी, राइट, एट कॉन्स्टेंट वॉल्यूम विल बी इक्वल टू डेल्टा एन सी वी, राइट? तो इसको अब आप इंटीग्रेट कर दोगे, ठीक है, तो ये कैसा हो जाएगा, डी डेल्टा यू विल बी इक्वल टू इंटीग्रल, राइट? ये क्या हो जाएगा, डेल्टा सी वी रिएक्शन, डेल्टा सी वी रिएक्शन डी टी, टी वन से टी टू, और ये डेल्टा यू एट टी वन, एंड ये हो जाएगा डेल्टा यू एट टी टू, राइट? तो ये आपका आ जाएगा डेल्टा यू एट टी टू माइनस डेल्टा यू एट टी वन इज इक्वल टू इंटीग्रल डेल्टा सी वी, ठीक है, सी पी की जगह सी वी हो गया, रिएक्शन डी टी टी वन से टी टू, ठीक है। तो दीज आर द रिजल्ट्स। अच्छा एक और वेरिएशन हैंडल करते हैं, ठीक है, नाउ ट्राई एंड आंसर दिस फॉर मी, हाँ करवाता हूँ मैं, सो नोटिस करना, वेरिएशन ऑफ एंट्रोपी विद रेस्पेक्ट टू टेम्परेचर, एंड इसमें दो केसेस कराता हूँ, कीपिंग प्रेशर कॉन्स्टेंट, ठीक है, एंड दूसरा आई विल राइट वेरिएशन ऑफ एंट्रोपी विद रेस्पेक्ट टू टेम्परेचर कीपिंग वॉल्यूम कॉन्स्टेंट। देखो क्या रिजल्ट्स रहेंगे, रिजल्ट्स बताओ क्या क्या निकाल सकते हो, ऑन द सेम लाइन जैसे हमने ऊपर डिस्कस किया, करेक्ट डायरेक्शंस में जा रहे हो, राइट? सो डी एस इज इक्वल टू डी क्यू बाय टी होता है, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे कांस्टेंट प्रेशर कंडीशंस बोल देता हूँ, ठीक है, तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, इंटीग्रल डी क्यू पी बाय टी, राइट, विच कैन बी देन रिटन एज एन सी पी डी टी अपॉन टी, राइट? तो यहां पर हम लोग क्या बोल सकते हैं, दैट डेल एस बाय डेल टी अंडर कॉन्स्टेंट प्रेशर कंडीशंस विल बी इक्वल टू ऐसा रहेगा एन सी पी अपॉन टी, ठीक है, फॉर एनी सब्सटेंस, ठीक है, फॉर ऑल सब्सटेंस। Right, del delta s by del t at constant pressure will be delta n cp upon t, okay, for a reaction, right? And isko ab main integrate and all kar lunga,
तो मेरा कैसा बन जाएगा, दैट डेल्टा एस एट टी टू माइनस डेल्टा एस एट टी वन, ठीक है, विल बी इक्वल टू इंटीग्रल डेल्टा सी पी रिएक्शन अपॉन टी डी टी, टी वन से टी टू, ठीक है. आई होप एवरी वन इज कंफर्टेबल विद दैट नाउ. एंड लास्ट वाला इज समथिंग विच कैन बी देन रेप्लीकेटेड विदाउट एनी प्रॉब्लम्स. ठीक है, मैं इसको ऐसे कंट्रोल सी कंट्रोल भी कर देता हूँ. ठीक है, ये इतनी डेप्थ एडवांस में हम एक्सपेक्ट करते हैं एंड इस पर क्वेश्चन भी बने हुए हैं. ऐसा नहीं है कि इस पर क्वेश्चन नहीं बने हुए हैं. ठीक है, इसमें क्यू वी हो जाएगा, कॉन्स्टेंट वॉल्यूम कंडीशंस बोली जा रही हैं तो राइट. तो यहाँ पर ये सी वी रहेगा कॉन्स्टेंट वॉल्यूम कंडीशंस में. हाँ हाँ, मेंस में आए थे, काफी सारे क्वेश्चन आए थे. ट्रू, हाँ करेक्ट, वो भेजा था ना मैंने आप लोगों को, उसके बेसिस पे आपको आंसर करना था. अच्छा, तो ये इसके ऊपर मैं एक और बिल्ट अप करूंगा क्योंकि आज की क्लास में इतना टाइम नहीं है. तो आई विल बिल्ट अप ऑन अनदर पार्ट ऑफ दिस ऑन द सेम लाइंस जो ये अपन ने डिस्कस करा है, यही क्वेश्चन. ठीक है, इसमें आई विल टॉक अबाउट वेरिएशन ऑफ डेल्टा जी विद प्रेशर. ठीक है, तो वो हम डिस्कस कर लेते हैं नेक्स्ट क्लास में. आज के लिए इतना काफी है. इसके बेसिस पे अब आप काफी सारे क्वेश्चंस ट्राई कर सकते हो और मैं होमवर्क में भी आपको और दूंगा. हाँ हाँ, होमवर्क भेजूंगा ना, तो आप थोड़े और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस के ऊपर भी वर्कआउट कर पाओगे. ठीक है, ऑलराइट. जो कुछ पूछना है, एनी क्वेश्चंस, एनी डाउट्स, एनीवन वांट्स टू आस्क? ऑलराइट, ठीक है, चलो देन फिर आज का डिस्कशन यहीं पे क्लोज करते हैं. इसके आगे का फिर मैं नेक्स्ट क्लास में इसे कंटिन्यू करूंगा. ठीक है, मैं नोट्स और ये आप लोगों को भेज देता हूँ रिकॉर्डिंग. चलो, टेक केयर गाइज, बाय बाय.